हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है फ्री ट्रेनिंग चैनल पे। इस वीडियो में मैं आपको लैपटॉप का जो ये पार्ट है, ये प्रॉब्लम था, ये नीचे से ब्रेक हो गया था, तो मैं इसको रिप्लेस करने जा रहा हूँ। इससे पहले वाला वीडियो में मैंने आपको ये सब खोलने के तरीके दिखाए हैं। अब इसको मैं रिप्लेस कर अटैच करके असेंबल करने के तरीके के बारे में इसमें डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले इस पार्ट को हिंज बोलते हैं। इसका नाम हिंज है। एक सपोर्ट है जो डिस्प्ले को पकड़ के ऊपर नीचे करने में मदद करता है। अब इसको ब्रेक हो जाने से डिस्प्ले अच्छी तरह से ऊपर नीचे नहीं हो रही थी। ऊपर नीचे करने से नीचे का जो कीपैड है वो उठ जा रहा था, तो इसको रिप्लेस कर दिए हैं। अब चलिए इसको फिट करने के तरीके के बारे में सब देखते हैं। जैसे ये हिंज डिस्प्ले से अटैच होगा। इसमें दो होल है, दोनों होल डिस्प्ले से अटैच होगा और ये नीचे के बेस वाले एरिया, कीपैड वाले एरिया में स्क्रू के हेल्प से इसको फिक्स करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे असेंबल कर सकते हैं हिंज को, और ये जो हमने डिस्प्ले डिसेंबल किया हुआ है उसको फिर कैसे असेंबल करके पहले की पोजीशन में ला सकते हैं। तो ये हिंज को फिक्स करने के लिए पहले हिंज को इस तरह से पहले जिस पोजीशन में था उसी पोजीशन में रखें, और फिर इसमें ये दो स्क्रू है, दो स्क्रू लगा लें। फिर दूसरा हिंज को दूसरे साइड में रख के उसमें भी स्क्रू लगा लें। चलिए मैं स्क्रू इसमें लगा के देखता हूँ। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैं थोड़ा वीडियो को पॉज कर दे रहा हूँ अभी।